अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मैं आपको कुछ ऐसी सब्जियां उगाने के बारे में बताऊंगा। ये सब्जियां बरसात के मौसम में ना सिर्फ बहुत तेज ग्रोथ करती हैं, बल्कि आप इन पौधों से बहुत थोड़े दिनों में टोकरियां भरकर सब्जियां भी हार्वेस्ट करेंगे। और ख़ास बात यह है, इन सब्जियों को उगाने के लिए आप जो अपना खाना पकाने के लिए सब्जियां लेकर आते हैं, इन सब्जियों से ही बीज निकालकर सब्जियां उगाने के बारे में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। नंबर 1 पर हम इस वक्त भिंडी तोरी के बीज लगा सकते हैं। भिंडी के बीज लगाने के लिए आप जब सब्जी वाले से भिंडी लेकर आएं, तो इसमें से पकी हुई बड़े साइज की भिंडी निकाल लें। भिंडी के बीज आप गमले, क्यारी या जहां पर लगाना चाहें लगा सकते हैं। लेकिन बड़े गमले और क्यारी में नमी बनाए रखना थोड़ा मुश्किल काम होता है, क्योंकि आजकल गर्मी बहुत ज्यादा है। छत या टेरेस पर पड़े हुए गमलों की मिट्टी बहुत जल्दी खुश्क हो जाती है। मिट्टी खुश्क होने की वजह से बीज का आगाव देर से होता है और अक्सर नहीं भी होता। इसका आसान सा हल ये है, आप ऐसे छोटे गमलों या इन कप में बीज लगा लें। फिर इन गमलों को आप सायादार जगह पर रखें। जब पौधे निकल आएं तो फिर आप जिस गमले, क्यारी या ग्रो बैग में लगाना चाहें लगा लें। भिंडी के बीज लगाने के लिए आप हाफ इंच तक होल करें, बीज रखें, फिर इसी मिट्टी से बीज कवर कर दें। इसके बाद पानी दें और गमले को सायादार जगह पर रखें। जब पौधे निकल आएं तो फिर आप 12 इंच के गमले या ग्रो बैग में भिंडी के 2 पौधे लगा सकते हैं। नंबर 2 पर यह बेहतरीन वक्त है खीरे के पौधे उगाने का। खीरे के बीज भी आप सेम भिंडी के बीज की तरह ही हाफ इंच गहराई में लगाएंगे और सेम पहले की तरह ही कवर करेंगे और पानी देंगे। जब बीज से पौधे निकल आएं तो सुबह के वक्त 2 से 3 घंटे इन पौधों को धूप में रखें। इन छोटे गमलों में पौधे ग्रो करने के बहुत सारे फायदे हैं। एक तो बीज का आगाव 100% होता है और दूसरा गर्म मौसम में इनकी केयर करना बहुत आसान है। और तीसरा, इन छोटे गमलों में पौधे ग्रो करने से हमें 1 माह का वक्त भी मिल जाता है। इस टाइम पीरियड में इन पौधों के लिए बड़े गमले और मिट्टी का इंतजाम भी किया जा सकता है। नंबर 3 पर यह बेस्ट टाइम है करेले के पौधे उगाने का। करेले के पौधे भी बरसात के मौसम में बहुत तेज ग्रोथ करते हैं। करेले के बीज उगाने के लिए आप पका हुआ करेला लें, इसमें से बीज निकालकर 24 घंटे के लिए पानी में भिगो दें। 24 घंटे के बाद करेले के बीज की ये नोक वाली साइड ऐसे हाफ इंच तक मिट्टी में दबा दें। मिट्टी का लेवल करें और पानी दें। जब पौधा निकल आए तो सुबह 3 से 4 घंटे की धूप में लाजमी रखें। करेले का पौधा आप 18 इंच के गमले या ग्रो बैग में लगाएं। नंबर 4 पर हम इस वक्त तोरी के बीज भी लगा सकते हैं। तोरी की बेल भी बरसात के मौसम में बहुत ज्यादा फैलती है। आप पकी हुई बड़े साइज की तोरी लें और इसमें से बीज निकाल लें। इन बीज को 24 घंटे के लिए पानी में भिगो दें। जो बीज पानी में बैठ जाते हैं वो सेहतमंद और उगाने के लिए ठीक होते हैं, और जो बीज पानी में तैर रहे होते हैं ये बीज उगाने के लिए ठीक नहीं होते। तोरी के बीज की भी नोक वाली साइड सेम करेले के बीज की तरह ही हाफ इंच तक मिट्टी में दबा दें, पानी दें और गमले को सायादार जगह पर रखें। नंबर 5 पर यह बेहतरीन वक्त है बैंगन के बीज लगाने का। बैंगन के पौधों की पनीरी तैयार करके लगाई जाती है। इस वक्त आप किसी भी किस्म के बैंगन, चाहे गोल हो या लंबे, काले हो या सफेद, इनके बीज लगाकर आप पौधे तैयार कर सकते हैं। बैंगन के बीज लगाने के लिए आप पका हुआ बैंगन सब्जी वाली शॉप से ले आएं। इसमें से बीज निकाल लें। बीज लगाने से पहले गमले में अच्छी तरह पानी दें, फिर थोड़े थोड़े फासले पर बीज रखें और बीज को मिट्टी से कवर कर दें। पानी एहतियात के साथ शावर से दें ताकि बीज अपनी जगह से ना हिलें। गमले को सायादार जगह पर रखें। अगर बीज आप किसी बड़े गमले या क्यारी में लगा रहे हैं और जगह ऐसी है जहां सारा दिन धूप आती है, तो फिर ऐसे मल्चिंग कर दें ताकि मिट्टी जल्दी खुश्क ना हो और मिट्टी में नमी बनी रहे। और पानी देने का भी आपने खास ख्याल रखना है। बैंगन का एक पौधा आप 15 इंच के गमले या ग्रो बैग में लगा सकते हैं। नंबर 6 पर हम इस वक्त धनिया के बीज भी उगा सकते हैं।
साबुत धनिया तो हमारे किचन में मौजूद होता है। इसी धनिया को हम एज ए बीज इस्तेमाल कर सकते हैं। धनिया लगाने के लिए आप थोड़े थोड़े फासले पर ऐसे हाफ इंच तक सुराख कर लें। इसमें थोड़े से बीज रखें और मिट्टी से बीज कवर कर दें। पानी दें और गमले को सायादार जगह पर रखें। 5 से 7 दिन में बीज से पौधे निकलना शुरू हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये जो पौधे आप देख रहे हैं, इनको जून के पहले हफ्ते में ग्रो किया था। उस वक्त पौधे ग्रो करना काफी मुश्किल काम था, लेकिन जैसे जैसे हवा में नमी बढ़ रही है और टेम्परेचर भी नीचे आ रहा है, तो बीज से पौधे ग्रो करने का ये बेहतरीन वक्त शुरू होने वाला है। आप भी होममेड बीज से गार्डनिंग का आगाज करके जरूर देखें। इंशाअल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स लाजमी किया करें।